आज फिर से सारी लड़कियों को तोप से उड़ाया जाएगा। तो चलिए बिना किसी देरी के इस गेम को स्टार्ट करते हैं। चलो बताओ लेफ्ट या राइट। लेफ्ट। ये लो 2 गिलास। इसकी माँ की आँख 2 गिलास। चलो दोनों आँख को बचा लेती हूँ। अरे साला आँख तो बच गया पर मुंह नहीं बच पाया। चल बता लेफ्ट या राइट। राइट। ये लो हथियार और बचो। इसकी माँ की आँख, ये लकड़ी से मैं कैसे बचूं? बाप रे बाप, मुंह के अंदर क्रीम चल गया। लो जल्दी बताओ लेफ्ट या राइट। राइट। ये लो तुम्हारा हथियार और बचो। अरे यार इस रिंग से कैसे बचूं? अरे बाप रे बाप, ये मेरे साथ क्या हो गया? चलो बताओ लेफ्ट या राइट। लेफ्ट। ये लो और रानी बन जाओ। अरे यार ये क्या मिल गया? इसकी माँ की आँख, मेरा 10 लाख का मेकअप खराब हो गया। चलो बताओ लेफ्ट वाला या राइट वाला। लेफ्ट वाला। ये लो टीन का डब्बा। अरे वाह, टीन का डब्बा, इससे तो मैं बहुत आसानी से बच जाऊंगी। अरे वाह, मैं तो बच गई, मजा आ गया। चलो बताओ लेफ्ट या राइट। राइट। माँ को भगवान मानते हो तो वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करो। अरे तेरी माँ की आँख कुछ भी नहीं है। अरे यार कुछ तो दे दो, मेरे नसीब में क्रीम ही लिखा था।